दोस्तों को नमस्कार, आदाब और सत श्री अकाल। दोस्तों, अरहर के पत्ते और फूल में औषधीय गुणों से भरपूर होते हैं, जो पाचन सुधारने, पीलिया के उपचार, खांसी जुकाम में राहत और त्वचा रोगों को ठीक करने में मदद करते हैं। इसके पत्तों का रस सेवन या लेप पेट की समस्याओं और सूजन को कम करने में मदद करते हैं। इसके अलावा मुंह के छाले में भी इसका प्रयोग किया जाता है, इनके रस का। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।